Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है इस वक्त की नीदरलैंड से। नीदरलैंड के मध्य यूट्रेस्ट शहर में गोलीबारी की खबर आ रही है। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक इस घटना में कई लोगों के घायल हो गए हैं। शहर की पुलिस ने घटना की पुष्टि की है, लेकिन अभी गोलीबारी की वजह का पता नहीं चल पाया। पुलिस ने बताया यूट्रेस्ट के रिहायशी इलाके में आज गोलीबारी हुई, जिसमें कई लोग घायल हो गए हैं। इस घटना के समय में हुई जब चंद रोज पहले ही दुनिया के सबसे शांत देशों में गिने जाने वाले न्यूजीलैंड के 2 मस्जिदों में खून खराबा हुआ था। वहाँ ऑस्ट्रेलियाई मूल के एक श्वेत ने नमाज अदा करने गए लोगों पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें 50 लोगों की मौत हो गई थी। न्यूजीलैंड की घटना भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान के नागरिक भी हताहत हुए हैं। यह दोस्तों डच के नीदरलैंड की सेंट्रल सिटी उट्रेच में फायरिंग की खबरें हैं। जानकारी के मुताबिक इस घटना में कई लोगों के घायल होने की आशंका है। नीदरलैंड पुलिस की ओर से घटना की पुष्टि की गई है। उट्रेच पुलिस का कहना है कि एक ट्राम स्टेशन के बाहर चौराहे पर यह घटना हुई है और इमरजेंसी सर्विसेज घटनास्थल पर पहुंच गई है। इस घटना में और ज़्यादा जानकारी का इंतजार रहेगा। आगे की जानकारी के लिए आप भी बने रहे राजस्थान लाइव के साथ। सारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।